चलिए तो हम दिखाते अपना पूरा नजारा। चलिए कालू को दिखाते हम। ये रहा कालू। नजारा देखिएगा, बढ़िया रहा है नजारा। खांसी भी हो रही है, ठंडी भी पड़ रही है। चलिए हम दिखाते हैं अपनी माँ को। ये रहा हमारा बाग। सर्दी भी हो रही है। चलिए दिखाते हैं अपनी माँ को। चलिए मैं दिखाता हूँ अपने भाई को और बहन को और मेरे छोटे भाई को। चलिए चलते हैं हम। चलिए ये रहा हमारा भाई। ये रहा हमारा भाई है करते। हाय। ये रही हमारी दीदी। हाय। ये रहा हमारा छोटा भाई। चलिए तो हम दिखाते हैं अपनी माँ को। ये रही हमारी माँ। कर दे लाइक करना, सब्सक्राइब करना, कमेंट में लिख के जरूर कहना कि वीडियो